यस मिस, यस। यस मिस, You can continue, Miss Start. मिस, एज अ होस्ट यू आर देयर। Yes, yes, you यस continue. मिस, एज अ होस्ट यू आर देयर, यू रिमूव दैट। यस यस, द Yes. पेजेस आर नॉट कमिंग। बट Okay. नाउ सी दिस, द सर्वे ऑफ इंडिया, the survey of india we have seen, yes, last time we have seen that this you can understand. Yes, yes ma'am, aapka ek face mein bano, so we can this lesson. Good morning, last time we have lesson, the maps lesson. So you can see this map lesson, this part we have seen. In this we can understand that the symbols and signs we have studied, symbols and signs we have studied. So the survey of India, the survey of India we have to do, and according to that we can understand this. In this survey of India, the people has recorded that map making it can be done, so we can establish now this institute. It has been established here in 1767. So we in this we can understand that this map making survey it has done, and the signs and symbols it has been fixed here according to this. So the topography of the maps of the Indian subcontinent we have already seen, so and we have studied properly. Now they are telling you that the maps of this institute, it is well known to all over the world, and that's why this institute of this maps, we can see that the headquarter it is at Dehradun. Through this we can see Dehradun in Uttarakhand. So through this we can understand this, how this map is showing the signs and symbols. And we can so last in the last lesson we have already studied about these maps or companions. In this, the last paragraph it is here of this map, so you must have already understood, you must have understood this. You must have already seen this, and you must have already understood this, what it is there given in this lesson. Now the lesson here, last times whatever we have continued this lesson, it is finishing here. Have you understood this lesson properly? Maps, our companions, this lesson it is getting over here. So this, whatever the signs and symbols are there that you have to study, one question it is given here in your textbook, that is of the signs and symbols, write the signs and symbols of that. So you have to fill that with a proper symbol and a proper this of this roads and all concepts, that whatever the elements are there given here, that elements you have to show there, and the signs you have to fill up there. So this that is the question what we can understand. If you will study this properly in a proper manner,
then you can understand this, how it can be studied here and how you can answer in the question paper. So this much it is given here. Have you understood this lesson? Ye lesson samajh mein aaya kya? So our maps or companions. So that next lesson will continue today. Next lesson it is we have to see. That is, yes, next lesson we are going to see. That is the getting to know of India. So here you answer the question, whatever the answers I have given you of this lesson, you have to write that down properly in your notebook. You have to write it down properly in your notebook. And so that, and learn also that properly. So we'll see today the next lesson. Next lesson 8 is getting to know India. So here we'll see. Today's lesson, this is a getting to know India. So this actually the here the information yahan pe ye lesson mein जो इंफॉर्मेशन दिया है वो लेसन इंडिया के बारे में दिया है. ये इंफॉर्मेशन इंडिया के बारे में दिया है. दैट्स व्हाई वी कैन अंडरस्टैंड द फिजिकल सेटअप फिजिकल कंडीशंस ऑफ दिस मैप. सो फिजिकल कंडीशंस वी कैन अंडरस्टैंड विद द हेल्प ऑफ दिस मैप. डिफरेंट रिवर्स इन इंडिया, हाउ मेनी रिवर्स आर देयर इन इंडिया, दैट ऑल्सो वी कैन अंडरस्टैंड विद दिस. So actually everyone knows what is India, means how is the map of India. Sabko malum hai ki ye map kaise rehta hai, India ka map kaise rehta hai. So that's why you can see this various names are there in this on this map. Yani alag alag names diye hain ye map ke upar. Yani hills ke names as well as we can see mountains names. Mountains hai, plateaus hai, peninsula region it is there. So everything it is there in this map. So through these names we can understand that how the map it is filled with the physical concepts, with the physical concepts. So political map it is different, but here this physical map it is given in your textbook. ये जो map दिया है, ये physical map यहाँ पे दिया है. हम लोग जब map का पढ़ाई करते हैं, India के map की पढ़ाई जब करते हैं, तो हम लोग अलग अलग तरीके से पढ़ते हैं. यानी पेट्रियोटिक सॉन्ग्स आल्सो वी सिंग रिलेटेड टू अवर इंडिया. अवर कंट्री हैज मेनी रिवर्स, सो दैट माउंटेन्स एंड प्लेन्स आल्सो वी आर हैविंग. सो प्लेटो रीजन्स आल्सो वी आर हैविंग. सो यानी अलग अलग कंसेप्ट जो है माउंटेन्स और रिवर्स प्लेटो रीजन एंड ऑल, ये जो है हम लोगों को ये मालूम है. लेकिन हम लोग जब ये स्टडी करते हैं तब ये मैप के ऊपर हम लोगों को दिखाना पड़ता है. ये सब यहाँ पे दिखाया है. और जब ये क्वेश्चन आता है, क्वेश्चन अपने एग्जाम में जब आता है, तो ये क्वेश्चन के अनुसार ये मैप में दिए गए नेम्स हम लोगों को फिल करना पड़ता है. सो यू हैव टू बी फैमिलियर विद दिस अबाउट दिस एंड हाउ टू फिल द मैप. That also you should know this. So you have to read this map properly. पहले ये read. You can understand. So here we can see
सर यहाँ पे जो स्टडी है फिजिक्स दिया है माउंटेन्स नेम्ड जो भी ये मैप का ये माउंटेन्स वो माउंटेन्स यहाँ पे लिखना है इसमें स्मॉल हिल इज कमिंग हियर शोन इन द मैप दैट आल्सो यू हैव टू राइट द नेम फाइंड द नेम्स ऑफ द प्लेन प्लेटो रीजन के नाम पे वो सब प्लेटो रीजन के नाम पे लिखने हैं So which rivers are there coming in the Himalaya ring the Indus River? At the last which are joining to the Indus River, that also we have the direction also in which that going. In which direction that also you have to write. Write the name major rivers. How many rivers are there? You have to write now in the river Ganga River or Himekar, West Bengal, Jatwa, Ganga River flows se join hoti hai. At Ganga River, it is joined and right. It is given here. River Wain Ganga. ये जो चार के नाम दिए हैं यहाँ पे चार rivers के नाम वो map में. And then you have to show that, and then you have to see that these are the tributaries. You have to tell that they are the tributaries of Ganga River. ये गंगा रिवर के ट्रिब्यूटरीज हैं ये यहाँ पे बताना है नाउ सी वी कैन सी नाउ आई विल सी टू मिनट्स वेट Oh, it's coming. Voice is coming. Is it clear? Now, these rivers names are given here: Narmada as well as Kaveri. Now, this rivers name here that you have to show map, which is joining to the Ganga River. Now, next page you'll see. Next page, in that page, we can understand that. Different questions are there related to this tool. Also, you have to write it down. You have to answer that questions. See this question properly, the map. So here, the rest of the questions are given here. Now, find the lakes on the map. How many lakes are there? Kitne lakes hain India mein? Uske naam map mein likhna hai. As well as find and name the gulfs and the direction in which they are located with respect to the India. गर्ल्स कितने हैं गर्ल्स के नाम भी लिखना है गल्फ ऑफ कामबाट ऑल दैट इज दैट यू हैव टू राइट एंड देन द नाइंथ ऑन द थ्री एंड फाइंड देयर व्हाट इज मींस व्हाट दैट इज अ सी वाटर इंडिया हम लोग इंडिया का मैप हम लोग जब देखते हैं तो इंडिया के साउथ साइड see it is all three sides of India from west of India as well as east side and the south side it is full of water so jo sea hai ocean hai
जो वो वाटर बॉडीज बोलते हैं उसको. सो नीचे जो साउथ साइड में इंडिया के नीचे जो आता है साउथ साइड में वो वाटर बॉडी. नाउ एज वेल एज द वेस्ट साइड इट इज अरेबियन सी. सो दैट इज अ वाटर बॉडी. एंड इन द ईस्ट साइड इट इज बे ऑफ बंगाल. सो दैट इज ऑल्सो द सी. दैट इज अ वाटर बॉडी. सो ये जो नाम्स है सी के एंड ओशन के ये जो नाम यहाँ पे लिखना है नाइन्थ क्वेश्चन में. नाउ टेंथ क्वेश्चन इट इज गिवन हियर दैट फाइंड द लक्षद्वीप अंडमान एंड निकोबार आइलैंड ग्रुप्स एंड राइट द नेम्स ऑफ द सम ऑफ द आइलैंड्स. सो यहाँ पे जो आइलैंड्स दिखाए गए हैं लक्षद्वीप आइलैंड अंडमान एंड निकोबार आइलैंड ये यहाँ पे लिखना है. लक्षद्वीप आइलैंड इट इज कमिंग इन द वेस्ट साइड. अंडमान एंड निकोबार इट इज कमिंग द ईस्ट साइड. सो दैट आइलैंड्स नेम यू हैव टू राइट. नाउ 11th क्वेश्चन इज देयर व्हाट व्हिच रिवर बेसिन इट इज लोकेटेड ऑन द नॉर्दर्न प्लेन ऑफ इंडिया. सो दैट रिवर्स नेम इट इज यू हैव टू राइट. नॉर्दर्न प्लेन ऑफ इंडिया इट इज गंगा रिवर. गंगा रिवर इट इज देयर. सो दैट नेम ऑफ दैट रिवर इट यू हैव टू राइट. गंगा रिवर का नाम यहाँ पे लिखना जरूरी है. नाउ दिस आर द क्वेश्चंस व्हिच आर रिलेटेड टू द मैप दैट वी कैन अंडरस्टैंड एंड वी हैव टू आंसर दिस अकॉर्डिंग टू दिस. एज आई टोल्ड यू मैंने जैसे बोला है वैसे ये आंसर्स यहाँ पे लिखना है. तो दैट्स वी लर्न अबाउट द फिजिकल सेटअप ऑफ द इंडिया. यहाँ पे हम लोगों ने ये फिजिकल सेटअप दिखाया है. वैसे इसके हिसाब से मैप देखा है. सो इसके हिसाब से ये फिल भी करना है उसके आंसर्स भी लिखना है जो भी क्वेश्चंस पूछे हैं उसके आने. सो अवर कंट्री कंप्रेसेस वेरियस रिवर्स फ्लोस वेल एज प्लेन आइलैंड्स. सो उन्होंने बोला है कि हम कंट्री हमारे कंट्री में बहुत दिखाई देते हैं एज वेल एज रिवर्स वी कैन सी. रिवर्स भी बहुत सारे देते हैं. फ्लैट भी हम लोगों को दिखाई देते हैं. प्लेन्स और आइलैंड्स भी दिखाई देते हैं. सो ये इसका बहुत अच्छे से स्टडी करना है कौन से में कौन सा आइलैंड है कौन से डायरेक्शन में कौन से प्लेटो रीजन है ये सब हम लोगों को इसकी जानकारी लेना बहुत इम्पोर्टेंट है. सो सब कॉन्टिनेंट जो है कॉन्टिनेंट रीजन इंडिया का वो बाय वाटर सब कॉन्टिनेंट बाउंड्री रिवर ऑफ द इंडिया द कोस्ट रीजन ऑफ द इंडिया. कोस्ट रीजन है अपने इंडिया पूरा तीनों साइड से कवर है. बे ऑफ बंगाल ये तीनों साइड से देश. सो ये वाटर बॉडी से रीजन पिछला रीजन का वहां पे रीजन बोलते हैं उसको द इक्वेटर. And it is moving towards the north side. That peninsular region, it is moving to the north side, high up, to the east side. So that's why that is a border, it is a definite. Northern boundary border, it is definitely, it is shown here of the Himalaya regions. Now Himalaya jo hai, Himalaya mountain jo hai, wo bhi north side se east side tak wo aisa phaila hua hai, spreaded it is. It is spreaded from the north to the east side and it is divided into two parts. It is divided into two parts. In between, Nepal is coming. Beech mein hi Nepal aata hai. That's why divided there in two parts, Himalaya region. So that's why our country has forest region also. इसलिए हम लोग बोलते हैं हमारा इंडिया बहुत ही अच्छे से हम लोगों को दिखाई देता है. दैट इज अ डाइवर्सिटी वी कैन सी. और लोग ट्रेडिशन के लोग स्टेट के लोग हमारे इसमें रहते हैं इंडिया में और इसके हिसाब से वो वास्ट लैंड दिखाई देता है हमारे इंडिया का. और ये जो मैंने अभी बताया
फॉरेस्ट यानी माउंटेन्स, उसके अलावा भी फॉरेस्ट रीजन भी हम लोगों को यहाँ पे दिखाई देते हैं. प्लेन रीजन एंड डेजर्ट रीजन ऑल्सो वी फाइंड. सो वन पिक्चर यू कैन सी हियर इन दिस पिक्चर, सम फाइव पिक्चर्स आर गिवन हियर. तो उसमें दूसरा पिक्चर जो दिखाया है वो डेजर्ट रीजन का है, उसमें कैमल्स दिखाई देते हैं तुमको, कैमल्स दिखाई दे रहे हैं. वो कैमल्स डेजर्ट रीजन में हम लोगों को ज्यादा से ज्यादा दिखाई देते हैं. दैट्स व्हाई इट इज कॉल्ड एज अ सफारी ऑफ द डेजर्ट रीजन. कैमल इज कॉल्ड एज अ सफारी ऑफ द डेजर्ट रीजन. सो हियर द एक्सपेंस ऑफ आवर कंट्री इज लार्ज. एक्सपांस मीन्स इट इज स्प्रेडिंग इन अ फार एंड वाइड मैनर. जो भी इंडिया का जो लोकेशन है, जो भी ब्रेथ एंड लेंथ है, ब्रेथ एंड लेंथ इट इज देयर, एरिया जो है वो बहुत बड़ा है. सो दैट्स व्हाई इट इज वी कैन सी दैट इज द हाइट आल्सो ऑफ द सी लेवल. जो सी लेवल की जो हाइट है वो भी बहुत बड़ी दिखाई देते हैं, नियरली अबाउट 8,000 meters, बियॉन्ड 8,000 meters हम लोगों को सी लेवल की ये जो हाइट है ये दिखाई देती है यहाँ पे. सो दैट्स व्हाई देयरफॉर वेदर कंडीशन चेंजेस अकॉर्डिंग टू द सी विंड्स. यानी सी पे जो विंड्स ब्लो होते हैं उसके हिसाब से हम लोगों को यहाँ पे वेदर चेंज होते हुए दिखाई देता है. एंड अकॉर्डिंग टू दैट वेदर चेंजिंग conditions हम लोगों को seasons भी अलग अलग दिखाई देते हैं यहाँ पे. so that's why this gave rise to a wide variety of the plants. और जैसे ही हम लोगों को ये conditions weather conditions दिखाई देते हैं उसके हिसाब से अलग अलग area में अलग animals दिखाई देते हैं और as well as birds भी दिखाई देते हैं. so यहाँ पे यहाँ जो animal species है तो वो भी वो हमको दिखाई देते हैं यहाँ पे. so that's why we can see that the crops also, उसके साथ साथ हम लोगों को अलग अलग रीजन के हिसाब से अलग अलग क्रॉप्स. we can understand that's the this of this India. यानी हमारे इंडिया का वेजिटेशन एरिया हमारे अलग अलग रीजन के हिसाब से कैसा है वो हम लोगों को दिखाई देता है. primarily wheat it is grown in the north side. यानी north side में wheat ज्यादा से ज्यादा हम लोगों को दिखाई देता है. ये primary crop है, इसको हम लोग प्राइमरी क्रॉप बोलते हैं व्हीट को, क्योंकि व्हीट ज्यादा खाते हैं लोग. व्हीट की चपातीस, व्हीट चपातीस वी ईट. एंड एवरी पीपल, एवरी रीजन पीपल वी सी दे आर ईटिंग द व्हीट चपाती. राइस इज प्राइमरी क्रॉप वी कैन फाइंड इन द साउथ साइड. Now in the south side most of the people they are eating rice. They say north side mein wheat jyada famous hai, jo log wheat khate jyada yahan pe, waise hi north south side mein rice jyada khate log. And jawar is produced in the large scale in the central India. Jawar jo hai wo central India ke people jyada khate hain. So that's why according to this we can understand how the people's diet it is. yani people ka diet kaisa hai ye hum logo ko pata chalta hai aur uske hisab se diversity hum logo ko dikhai deti hai. And we can see the lifestyle customs and traditions and the culture also of this people, how they are living in this way. So now people in different area, different caste they are having. yani jaise bhi alag alag region ke jo people rehte hai, religion unka alag rehta hai, कास्ट अलग रहता है, ट्राइब्स अलग रहता है, उनकी लैंग्वेज अलग रहती है. सो मेनी पीपल दे आर हैविंग डिफरेंट फूड रादर देन व्हीट एंड ऑल. सो वी कैन सी द डिफरेंस इन क्लोथ्स आल्सो. दे आर सेलिब्रेटिंग डिफरेंट फेस्टिवल्स, फेस्टिवल्स दे सेलिब्रेट करते हैं. तो यहाँ कैसे किसे मीन्स अलग अलग रीजन्स में कैसे रहते हैं, उनका डाइट कैसा है. सो सेंट्रल एरिया में कैसे इंडिया के पीपल कैसे क्या खाते हैं, एज वेल एज इन द नॉर्थ साउथ डायरेक्शन व्हाट दे आर ईटिंग. तो ये हम लोगों ने यहाँ तक देखा है. यहाँ तक हम लोगों को ये समझ में आया क्या, इतना समझ में आया तुम लोगों को ये लेसन? यहाँ लेसन
हाँ, इसका जो हाफ लेसन है वो कल देखेंगे, कल देखेंगे इसका हाफ लेसन। अंडरस्टूड दुर्गेश्वरी? अंडरस्टूड। सो रिमेनिंग हाफ लेसन विल सी टुमारो। सो नाउ रीड दिस लेसन प्रॉपरली। जो भी लेसन हम लोगों ने अभी तक पढ़ा है वो अच्छे से पढ़ो, रीड करना है, और जो भी डाउट है वो पूछना है बाद में, जो भी डाउट है वो पूछना है बाद में। तो यू हैव टू रीड दिस लेसन प्रॉपरली एंड और कल कुछ भी डाउट है इसके बारे में तो पूछना है। नाउ ये यू कैन सी दिस, टाइम टेबल दिया है ना मैंने, टाइम टेबल दिया है। टाइम टेबल आई हैव गिवन दैट, मोना मिस हैज गिवन यू द टाइम टेबल। नहीं मिला क्या टाइम टेबल? ये जो है मैप ये अच्छे से पढ़ो कल। ये जो रिवर्स दिया है यहाँ पे, ये रिवर्स अच्छे से नोट डाउन करने के रखना है। दिस रिवर्स यू हैव टू नोट डाउन प्रॉपरली, as well as the plateau regions also you have to see properly how much, which plateau region it is here. Yes, yahan pe jo plateau region hai yahan pe acche se dekhna hai kaisa hai ye. So this Bundelkhand, we can see Bundelkhand it is there. As well as range also we can see here, and Deccan Plateau. So Aravalli range, desert region, Mewar, Malwa region, ये सब जो है ये अच्छे से देखना है। छोटा नागपुर प्लेटू रीजन, छोटा नागपुर प्लेटू रीजन ऑल्सो वी हैव टू सी प्रॉपरली। एंड दिस यू हैव टू प्लेन मैप लेना है एक। You have to take one plain map, and in that plain map you have to fill this all. ये fill करके रखना है plain map में, हिमालय कहाँ है, पंजाब कहाँ है, ये सब fill करके रखना है। हिमाचल प्रदेश कहाँ है, okay? This you have to fill and then you have to see. Now I told you Arabian Sea is there on the west side. ये जो है Arabian Sea ये दिखाई दे रहा है यहाँ पे, as well as Bay of Bengal जो है, ये Bay of Bengal यहाँ पे दिखाई दे रहा है। तो ये एक प्लेन मैप लेकर उसमें फिल करना है इंडियन ओशन, फिल द इंडियन ओशन। ये लक्षद्वीप आइलैंड है, यहाँ पे लक्षद्वीप आइलैंड दिया है देखो, दैट इज डाउन ऑफ द अरेब, डाउन ऑफ द अरेब देयर इज अ लक्षद्वीप आइलैंड, एंड इन द इन दिस साइड वी कैन सी दैट अंडमान एंड निकोबार आइलैंड इट इज देयर, but here we can see this, see this Andaman and Nicobar island it is there on the east side. To yahan pe jo bhi diya hai islands diye hain, plateau region diya hai, sea coast region is there,
all everything you have to fill this in a proper manner in the map. Okay, so have you understood this? जो हम लोगों ने पढ़े अभी वो क्वेश्चंस के आंसर्स बनाए. वी हैव टू राइट द आंसर्स ऑफ दिस क्वेश्चन व्हिच इज गिवन हियर. अपने नोटबुक में ये सब आंसर्स लिखना है. देखो यहाँ पे दिया है, ये जो पहला, ये जो सेकंड मैप हम लोगों ने पढ़ा है अभी आज, इसके जो भी क्वेश्चंस यहाँ पे पूछे हैं इसके आंसर्स लिखना है प्रॉपरली. राइट डाउन द आंसर्स ऑफ दिस प्रॉपरली, ऑफ दिस लेसन, ऑफ दिस मैप इन योर नोटबुक. सिक्स क्वेश्चंस पूछे गए हैं यहाँ पे, ये सिक्स क्वेश्चंस के आंसर बराबर देना है अच्छे से. सो इफ यू आर नॉट अंडरस्टैंडिंग, अगर नहीं आए तो मुझे पूछ लेना है कल. ये जो आंसर्स है यहाँ पे, ये इसके क्वेश्चंस के अगर नहीं आए तो कल पूछ लेना है. अंडरस्टूड? सो बट यू हैव टू राइट दिस ऑल इन योर नोटबुक. ये सब लिखना है. पूरा लिखना है. And this third map also will see, you have seen, जो भी ये third page पे दिया है questions, वो भी लिखना है. हाँ, ये ऊपर दिए हैं, ये भी लिखना है. So, इसके नहीं आए जो पूछना है. फाइंड द लिंक्स ऑन द मैप एंड नेम देम. कौन से लिंक हैं यहाँ पे जो है, लिंक्स फाइंड आउट करना है और लिखना है, एज वेल एज गर्ल्स ऑल्सो, वॉट एवर देयर यू हैव टू कल देख लो. अंडरस्टूड? अभी समझा के अच्छे से? बाय बाय. सो राइट एवन, इफ यू आर हैविंग डाउट यू कैन कॉल एंड आस्क मी ऑल्सो. अगर कुछ भी डाउट है तो कॉल करके पूछ सकते हैं. You can ask me anything. ये जो मैप है इसकी, I don't have. Okay.